गाइस ये हमारे कॉकटेल्स हैं। ये देखिए, ये हमारा ग्रे और वो हमारी एल पैचिनो, मैंने उसका नाम एल पैचिनो रखा हुआ है। बाकी हमारे इधर ये आइवरी, ये हमारे अल्बिनो बजी और कुछ फिंचेस है हमारे पास 2 पेयर, और ये हमारा ग्रीन बजी है, और ये होगोरोमो हमारी, और ये हमारे प्यारे से लव बर्ड, और हमारे सिल्वर विंग को मत भूलिएगा, सिल्वर विंग छोटा सा प्यारा सा। और एक चीज़, ये हमारे नए मेंबर को देखिए कितना बड़ा हो गया, ये देख रहे हैं आप।